हाय दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम आपको लाए हैं चिड़ियाघर में घुमाने के लिए, जू में। ये पुणे का बहुत ही प्रसिद्ध चिड़ियाघर है। तो चलो आपको अंदर घुमाते हैं। और ये हमारे साथ हैं हमारे उस्ताद जी, और ये हमारे को घुमाने ले आए हैं। तो चलो चलते हैं और इन्जॉय करते हैं अंदर चल के। ये देखो दोस्तों, यहाँ की पुणे की जंगली बिल्ली चिड़ियाघर में पहले आते ही इसके दर्शन हुए हैं। देखिए इधर हम दिखाते हैं आपको। ये देखिए, सुबह का मौसम है ना, ये भी जंगली बिल्ली है। सीता की मौसी। ये देखिए पूना का चिड़ियाघर हम आपको दिखा रहे हैं। अभी आएगा, उधर जा रहा है ना। देखिए दोस्तों, आपको हम दिखा रहे हैं जू के नज़ारे। देखिए दोस्तों, ये है हिरन और ये दिखा रहे हैं हम आपको। चला ना। हाँ, ये देखिए दोस्तों, ये है हिरन। हम आपको हिरन दिखा रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, ये है जंगल का राजा शेर, दिखा रहे हैं हम एक बार आपको। उसने हो कर दिया, समझ ले यहाँ से भीड़ खाया ले। एक ही है क्या ये? एक ही है अभी तो फिलहाल। एक करूँगा, बाद में वो दिखाऊंगा ना। वो अंदर और बाकी वो पिंजरे के अंदर। हाँ उधर है। वो छोटा सा है रे, वो अंदर है, अंदर अंदर। हाँ एक और उधर वो शेर नहीं है, शेर नहीं, वो देख कहाँ पर है, वो अंदर पिंजरे में वो। इसके 12 काम है, मोड़ के दे रहा है। तो करूं, ये देखिए दोस्तों, ये है अजगर, बहुत बड़ा, बहुत ही बड़ा है। देखिए ये देखिए बड़ा मगरमच्छ दोस्तों, ये बहुत बड़ा मगरमच्छ है। देखिए तू नीट लक्ष देऊन बघ की तू आता 1 मिनिट बघशील, 1 सेकंद बघशील आणि लगेच दुसरीकडे बघशील कसं काय. शेपू तिकडे हाँ, ये जा रहा है, इसको देख।
अच्छा तो दोस्तों, आशा है आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो कृपया शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और मिलते हैं फिर हम अगले ब्लॉग में। हम जा रहे हैं अभी जू से। ओके, बाय बाय।